बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सबको सेहत तंदुरुस्ती के साथ रखे और अपनी आफियत में रखे, क्योंकि जूं ही सर्दियों का मौसम स्टार्ट होता है साथ ही बहुत से छोटे छोटे मसाइल जो हैं जैसे नज़ला ज़ुकाम खांसी और गले में ख़राश, इस तरह के मसाइल पैदा हो जाते हैं। हमें ज़्यादातर देसी टोटके जो हैं उनको यूज़ करना चाहिए और मेडिसिन जो है वो कम से कम इस्तेमाल करनी चाहिए। तो इसी तरह की बहुत सारे रेमेडीज़ जो हैं वो फ़ायदा देती हैं। तो आज मैं आपको जो रेमेडी बताने वाली हूँ वो बहुत ही फ़ायदेमंद है, हमने खुद भी यूज़ की है। अनार का जो फ़ायदे हैं वो तो अलग से अपनी जगह पर हैं, लेकिन अनार के जो छिलके हैं उसके भी बेशुमार फ़वाइद हैं। और क्योंकि हम जो है अनार की छिलके अमूमन वेस्ट कर देते हैं, तो हमें चाहिए कि इनको धूप में खुश्क करके इसका पाउडर बना के रख लें, तो बहुत से कामों में ये यूज़ हो सकता है। तो चलें, जो रेमेडी मैं आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो है नज़ला ज़ुकाम और खांसी के बारे में। तो अनार जो है उसको आप अच्छे तरीके से वॉश करके तो फिर इसको छीलें ताकि इसके छिलके जो हैं साफ़ सुथरे हों। इस तरह से मैंने एक अनार के छिलके लिए हैं, पूरे एक अनार के छिलके, और उसके अंदर मैंने 2 अदद टुकड़े जो हैं वो तकरीबन 1 इंच के 2 टुकड़े करके मैंने इसके अंदर अदरक के ऐड किए हैं। और साथ ही मैंने एक टुकड़ा जो है वो मलट्ठी का यूज़ किया है, और मलट्ठी के ऊपर आप हल्का सा उसको पीस लें ताकि इसका अर्क अच्छे तरीके से निकल जाए। अब हम इसमें 3 कप पानी के ऐड कर देंगे और इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। जब तक इसके 2 कप नहीं रह जाते हम इसको पकाते रहेंगे। और आप देख सकते हैं कि हमने इसको दम पे रखा है तो बहुत ही ज़बरदस्त इसका कलर भी आ चुका है और सारा जो अनार का अर्क है अच्छे तरीके से निकल चुका है। अदरक भी जो है वो गले के लिए बहुत बेहतरीन, इसका बहुत फ़ायदा रहता है। तो इस तरह से हम इन तीनों चीज़ों के साथ कहवा बनाएँगे, और जब 2 कप रह जाएँगे तो हम फ्लेम को कर देंगे ऑफ़ और इसको स्टेन कर लेंगे कहवे को। और अब हम इसमें अगर शहद हो तो बहुत ही अच्छा है, तो इसके अंदर शहद का 1 चम्मच ऐड करें और इसको गरम-गरम पिएँ ताकि आपके गले को बहुत इससे फ़ायदा पहुँचेगा। और अगर आपके पास शहद ना भी हो तो आप शक्कर जो है इसके अंदर डालकर इसको यूज़ कर सकते हैं, तो बहुत बेहतरीन है गले के लिए, आप ज़रूर इस्तेमाल करें।